मुझे तो ये पता ही नहीं था कि घर पर भी हम इतने टेस्टी क्रिस्पी कॉर्न बना सकते हैं, वो भी एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। अगर स्टार्टर में कुछ बनाने का सोच रहे हो ना, तो इस रेसिपी को मिस मत करना। राइट नाउ रेसिपी को सेव करो और आज ही ट्राई करो। सबसे पहले कॉर्न को बॉईल करके निकाल लेंगे। अब इसमें नमक, काली मिर्च, 4 से 5 चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल के 30 से 40 मिनट के लिए इसे इस तरीके से रेस्ट पर छोड़ दें। अब इसका एक्स्ट्रा कॉर्नफ्लावर निकाल के इसे डीप फ्राई कर लेंगे जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। आप चाहें तो इसे डबल फ्राई भी कर सकते हैं और ज़्यादा क्रिस्पी करने के लिए। तो बस अब क्रिस्पी कॉर्न को निकाल लेंगे। इसके बाद हम लगाएंगे तड़का। तो कढ़ाई में लेंगे थोड़ा सा ऑयल, जिंजर गार्लिक, एक अनियन को रफली चॉप कर लें, हाफ कैप्सिकम ली है और ग्रीन अनियन लें। इसके साथ नमक, काली मिर्च, लाल मिर्च और सॉस डालें और सारे कॉर्न डाल के इसे